बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमज़ान के बाद दूसरे फजीलत वाले रोज़े माह मुहर्रम के हैं और फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद अफजल तरीन इबादत रात के वक्त की नमाज है। तो हज़रत इब्ने अब्बास रवायत करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सवाए यौम अशूरा के रोज़ा के किसी रोज़ा का कसद करते नहीं देखा और सवाए रमज़ान के किसी पूरे महीने के रोज़े नहीं रखते देखा। तो हज़रत इब्ने अब्बास से रवायत है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अशूरा का रोज़ा रखा और दूसरों को भी इस दिन रोज़ा रखने का हुक्म दिया तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस दिन की तो यहूद और अंसारी अज़मत करते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं आइंदा साल बाकी रहा तो नवीं तारीख़ का रोज़ा भी रखूँगा।